नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मनप्रीत कौर महक एक्यूप्रेशर सेंटर से आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। उम्मीद है कि मेरे पिछले वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। और आज का जो मैं टॉपिक लेकर आपके सामने आई हूँ वो है स्नीजिंग, छींकों का आना। जैसे ही सर्दी लगती है तो छींकें आने लगती हैं एक एक, और नाक से स्नीजिंग होने लगती है। तो जब तक आप मेडिसिन लेते हैं तब तक ठीक रहता है, लेकिन जैसे ही आप मेडिसिन छोड़ते हैं वैसे ही आपकी प्रॉब्लम फिर से स्टार्ट हो जाती है। तो इसमें एक्यूप्रेशर कलर थेरेपी में बहुत ही अच्छा पॉइंट है और कलर है स्नीजिंग का, यानी छींकों के साथ में सर्दी का होना। तो आप कलर लगाइए और उस पॉइंट के ऊपर पे प्रेशर भी दीजिए तो आपको उसमें काफ़ी रिलीफ हो जाएगा। तो आइए देखें इसका कौन सा पॉइंट है एक्यूप्रेशर कलर थेरेपी में। ये हम हाथ लेंगे, हाथ का ये जो अंगूठे का जो उभरा हुआ हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये देखिए बिल्कुल यहाँ पे, उसमें हमको रेड कलर लेना है। ये उभरे हुए हिस्से के ऊपर पे हमको थोड़ा सा प्रेशर देना है। प्रेशर देते हुए हमको थोड़ा सा प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद में रेड कलर के मार्कर पेन को यूज़ करना है और ये जो उभरा हुआ हिस्सा है उसके ऊपर हमको इस तरीके का एक डॉट लगाना है। इस तरीके से डॉट लगा के ये लेफ़्ट और राइट दोनों में हमको इसका यूज़ करना है। इससे हमारी स्नीजिंग जो छींकें आ रही हैं सर्दी की वजह से वो हमारा एकदम से बंद हो जाएंगे। ये देखिएगा, ये लेफ़्ट राइट दोनों थंब के ऊपर पे लगाना है, इसी पोजीशन पे लगाना है। इसमें आपको काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिल जाएगा। अगर दोस्तों ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।